क्या आप भी चाहते हो कि आपके फोन में ऐसी वीडियो चले जब कोई कॉल करे इंस्टेड ऑफ नॉर्मल सी एक ऐसी डल सी कोई स्क्रीन? तो आपको बस ये सेटिंग्स फॉलो करनी है। तो बेसिकली आपको करना ये है, आपको जाना है अपने कॉल मैनेजर में। वहां पे आपको 3 डॉट दिखेगा यहाँ पे राइट में, 3 डॉट की सेटिंग्स में आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग्स में जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको 5वें नंबर पे दिख जाएगा कॉल बैकग्राउंड। यहाँ पे जैसे आप कॉल बैकग्राउंड पे क्लिक करोगे यहाँ पे नीचे आएगा बैकग्राउंड। तो बेसिकली आपको करना ये है कि आपको प्लस वाला बटन दबाना है, गैलरी में जाना है। गैलरी में जैसे ही आप जाओगे, गैलरी में आपको जाने के बाद आपको 15 सेकंड का कोई भी वीडियो सेलेक्ट करना है। जैसे मान लो मेरे पास ये वीडियो है, आपको 15 सेकंड ही सपोर्ट करता है। मेरे पास ये वीडियो, मैंने इस वीडियो में साउंड दिया है, मैंने इसको लगा दिया, प्लस इसमें यहाँ पे साउंड को भी सेलेक्ट कर दिया, सेट एज कॉल बैकग्राउंड कर दिया। तो हो गई ना मस्त आपकी कॉलिंग स्क्रीन। ये था आज का 1 मिनट। मिलते हैं कल दोबारा 1 मिनट के लिए।